अरे अरे बच्चों, ये देखो आपस में ये क्यों लड़ाई कर रहे हैं। अरे अरे भाई लोग क्यों लड़ रहे हो। अरे बच्चों, लगता है इनका ट्रक चोरी हो गया है और ये एक दूसरे पर इल्जाम लगा रहे हैं। अरे भाई क्यों लड़ रहे हो। अरे छूटो जल्दी। अरे इसको यहाँ पर रख देते हैं। ओ नो, क्यों लड़ाई कर रहे हो भाई। अरे अरे चलो चलो यहाँ पर लेटा देते हैं इनको। ये तो पागल हो गए हैं बच्चों। ये देखो इधर तो गाड़ी के पहिए रखे हुए हैं और पता नहीं ये किस चीज के पहिए हैं। चलो चलो इस स्वराज ट्रैक्टर जल्दी चलो, इन पहियों को लोड करो ट्रॉली में और लेके चलो। ओ नो, चलो चलो ड्राइवर, ये ट्रक में इस ट्रक के पहिए को लोड ही करते हैं। ओ नो, चलो चलो इस ड्राइवर को इसमें बैठा देते हैं। आके में लड़ाई क्यों कर रहे थे, ये पागल है। चलो चलो इन बच्चों, इन पहियों को हम इसमें लोड करके ले चलते हैं। शायद हमें वो पहिया जिस गाड़ी है ना वो कहीं पर मिल जाए। चलो चलो यहाँ पर इसमें सही से लोड कर लेते हैं ट्रॉली में। अरे वाह बच्चों, ये देखो यहाँ पर तो हमने ड्राइवर को भी बैठा दिया। अरे चलो चलो स्वराज ट्रैक्टर जल्दी जल्दी चलो। अरे वाह, ये देखो बच्चों। ओ नो, यहाँ पर तो एक जेसीबी का खोंचा डला हुआ है। ओ माय गॉड बच्चों, ये किस जेसीबी का है। ओ नो बच्चों, ये देखो। चलो चलो इस जेसीबी के खोचे को भी हम इस ट्रॉली में लोड कर लेते हैं। अरे अरे वाह बच्चों, चलो चलो स्वराज ट्रैक्टर जल्दी चलो, जल्दी जल्दी चलो। ओहो, ओ नो। अरे बच्चों, ये देखो यहाँ पर आपस में ये जेसीबी लड़ाई कर रही हैं। अरे जेसीबी पागल हो गई हैं। अरे हटो। अरे बच्चों, ये देखो लगता है ये खोचे की चक्कर में लड़ रही हैं। आखिर में इसका खोचा तो हमारी ट्रॉली में लोड था। अरे अरे ये देखो, ये पीछे वाला खोचा है ना। अरे हट जाओ जल्दी। अरे अरे बच्चों, खोचा था ना वो इस जेसीबी का है। अरे जेसीबी तुम आगे हो जाओ थोड़ा सा। अरे वाह बच्चों, चलो चलो इस खोचे को पीछे से उतारते हैं और इस जेसीबी में लोड कर देते हैं। अरे वाह बच्चों, अरे जेसीबी तो बहुत प्यारी है। चलो चलो इसके खोचे को लगा देते हैं। अरे अरे वाह बच्चों, चलो खोचे को इसमें सेट कर देते हैं और हम अपनी जेसीबी को लगा के ट्रैक्टर को लेकर दूसरी जगह पर चलते हैं। वाह बच्चों, ये देखो जेसीबी भी तो बन के रेडी हो गया। अरे वाह, कितना प्यारा लग रहा है ना जेसीबी। चलो चलो इस जेसीबी को हम इस साइड से रख देते हैं और इस स्वराज ट्रैक्टर को लेकर चलते हैं। और ये पहिए को कहाँ पर ले जाना है ये तो हमें पता ही नहीं है ना। चलो चलो। अरे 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 बच्चों, जल्दी जल्दी चलो। ओ नो, अरे अरे बच्चों, ये देखो यहाँ पर तो एक क्रेन मशीन ने छोटी बस को लटका के रखा है। अरे ये क्रेन मशीन लगता है पागल हो गया है और आखिर में इसको क्यों लटका के रखा है। चलो स्वराज ट्रैक्टर तुम पीछे हो जाओ। अरे जेसीबी वाले भाई साहब, पागल हो गए हो क्या। ये इस जेसीबी को मशीन को क्यों लटका के रखा है। अरे बस को उतारो जल्दी। छटाप जल्दी उतारो। अरे अरे वाह बच्चों, क्रेन मशीन ने हमारी बात मान ली और इस जेसीबी को उतार लिया आसानी से। अरे बस को निकाल लो बच्चों, चलो चलो। वाह, ये चलो बस तो निकल के रेडी हो गई। अब इधर इसको रख देते हैं। अरे तुम क्रेन मशीन पीछे जाओ थोड़ा सा। अरे बच्चों, ये देखो ये तो छोटी मिनी बस है। ओ नो, इसको यहाँ रख देते हैं और आगे चलते हैं। चलो स्वराज ट्रैक्टर जल्दी जल्दी चलो। अरे अरे वाह, ओ नो बच्चों, ये देखो। ओ माय गॉड, यहाँ पर तो एक ट्रक डला हुआ है। ओ माय गॉड बच्चों, शायद ये ट्रक उन आदमियों का है जो हमारे इस ट्रैक्टर में लोड है। शायद ये ट्रक के पहिए हैं। चलो चलो इन पहियों को हम इस ट्रक में फिट करके देखते हैं। अरे भाई साहब, ये पहिए हैं आपके ट्रक के। अरे हाँ हाँ, लोड करे हैं, यही पहिए हैं। चलो चलो बच्चों, इन पहियों को निकाल के हम इस ट्रक में फिट करते हैं। पहले इस भाई साहब को यहाँ ट्रक पे बैठा देते हैं, कट्टर पे। चलो चलो ये पहिए उसमें फिट कर देते हैं ताकि कोई दिक्कत ना हो और इस भाई साहब का ट्रक रेडी हो जाए। अरे वाह बच्चों, ये देखो। अरे ट्रक में तो 3 पहिए गायब हैं। चलो चलो पहले आगे के पहिए लगा देते हैं, फिर उसके बाद हम पीछे के पहियों को लगाएंगे। अरे अरे चलो अब इस पहिए को यहाँ तक सेट कर देते हैं
अरे वाह, चलो आगे के पहिए तो बच्चों लद दे, मगर ये पीछे वाला पहिया है ना, उसको भी सैर कर देते हैं। अरे वाह, ये देखो इस भाई के पहिए तो लद दे इस ट्रक में। चलो चलो, अरे भाई साहब तुम्हारा ट्रक बन के रेडी हो चुका है, अब खड़े होकर अपने टप्पू देख लो। अरे वाह, अरे ये ट्रक तो बहुत प्यारी बना दिया अब मैं। अरे भैया मुझे तो बहुत नुकसान हो गया था। चलो चलो भाई साहब, धन्यवाद आपका। चलो चलो स्वराज ट्रैक्टर, जल्दी जल्दी चलो। ओ माय गॉड, बच्चों, ओ नो, स्वराज ट्रैक्टर का ड्राइवर तो सो गया। अरे बच्चों, यहाँ पर ये भाई साहब क्यों रो रहा है? लगता है इसका भी ट्रक चोरी हो गया है और उसके पहिए हैं ये। चलो चलो बच्चों, इन पहियों को ट्रक की ट्रॉली में लोड कर देते हैं। अरे भाई साहब, आखिर हुआ कैसे? अरे पता नहीं, कोई मेरे ट्रक को चुरा ले गया। चलो चलो, इसके पहियों को भी लोड कर लेते हैं और इस भाई साहब को भी हम खुश कर देंगे उसका ट्रक ढूंढ के। चले चलो बच्चों, इसके पहियों को लोड करके हम ट्रैक्टर में चलते हैं। चलो सब ट्रैक्टर, जल्दी जल्दी चलो। अरे वाह बच्चों, तुम यहीं पर हो भाई साहब, चलो ट्रैक्टर में बैठ जाओ। ओह नो बच्चों, ये देखो यहाँ पर तो ये दो ट्रक आपस में लड़ रहे हैं और हमारा रास्ता बंद कर लिया है। अरे जल्दी जल्दी हटो हमारे रास्ते से, हमें जाने दो। अरे स्वराज ट्रैक्टर थोड़ा पीछे हो जाओ। अरे ये आपस में क्यों लड़ रहे हैं? अरे पागल वो क्या, जेसीबी और ट्रक? ये मे भी जेसीबी तो बहुत पागल है। चलो चलो हटो, इसके थोड़ा सा सजाद कर देते हैं। अरे बच्चों, इन्होंने तो रास्ता बदल कर लिया हमारा। चलो चलो, अरे बैक हो जाओ। अरे हटो हटो, एक साइड हो जाओ, बहुत दिक्कत दे रही हो तुम। अरे चलो चलो, तुम भी यहाँ हो जाओ पीछे की साइड। चलो चलो स्वराज ट्रैक्टर, जल्दी जल्दी चलो। ओ नो, ये भाई साहब बहुत खुश हो गए आधे जाते। ओ नो बच्चों, ये देखो यहाँ पर तो इस ट्रैक्टर प्रतिमा जो डूबा हुआ है। ओ नो, इसके ऊपर तो पत्थर भी रखे हुए हैं। आखिर में ये हुआ कैसे? चलो चलो, कोई बात नहीं, चलो इस मिनी जेसीबी से इसके ऊपर से ये पत्थर है ना, उनको हटा देते हैं। अरे वाह बच्चों, चलो चलो, ये जेसीबी तो बहुत प्यारी है, इसने तो आसानी से पत्थरों को उठा दिया और एक साइड भी रख देते हैं। चलो बच्चों, और ये बच्चों ये देखो, इस ट्रक के पहिए तो बहुत प्यारे हैं और इसके 4 पहिए गायब हैं जो हमें अभी तुरंत मिले थे, वो हमारे ट्रॉली में लोड है ना। चलो चलो स्वराज ट्रैक्टर, इस ट्रक के आगे लो और इस ट्रॉली में से जो पहिए हैं ना, हम इस ट्रक में डालेंगे। चलो चलो, वाह, चलो चलो बच्चों, पहले इन पहियों को सेट कर देते हैं इसमें। अरे वाह, ये देखो बच्चों, ओ नो, इस पहिए को भी आराम से हम सेट कर देते हैं, अच्छे से पलट कर। वाह बच्चों, ये देखो, ये तो बहुत प्यारा है, मगर इसके 4 पहिए दाएं थे और ये भाई साहब बहुत देर से रो रहे थे कि मेरा ट्रक में क्या हो गया है और मुझे ट्रक में ही मिल रहा है। चलो चलो बच्चों, कोई बात नहीं, हम इनको सही से लगा देते हैं और सेट कर देते हैं। वाह बच्चों, ये देखो, यहाँ पर तो इसके पहिए हमने अलहमद सेट कर दिए। बच्चों ये देखो, इसका क्लच तो आराम से बन गया। अरे भाई साहब हट जाओ यहाँ से और यार अपने ट्रक में लोड होकर बैठ जाओ, कुछ भी करो उसके बाद हमें कुछ नहीं पता। चलो चलो बच्चों, ये भाई साहब तो बहुत खुश हो गए। अरे वाह, चलो चलो स्वराज ट्रैक्टर का ड्राइवर तो ले दिया। अरे तुम खड़े हो जाओ ट्रैक्टर के ड्राइवर। बच्चों जैसे राधे राधे।